रिव्यू करेंगे। वो बहुत अच्छी प्रोडक्ट है। ये प्रोडक्ट आपके कंप्यूटर के साथ और लैपटॉप के साथ इजीली लग सकती है। तो टाइम ज़ाया किए बगैर प्रोडक्ट की तरफ चलते हैं और उसका रिव्यू करते हैं। जी फ्रेंड्स, ये प्रोडक्ट एक कीबोर्ड है। जी फ्रेंड्स, ये मल्टीमीडिया FN कीबोर्ड इसके ऊपर लिखा हुआ है और राउंड एज की कैप्स। जी, इसकी जो कीज हैं वो राउंड एज में है। के नीचे फ्रेंड्स इसकी पिक बना के दी हुई है कि राउंड एज की कैप जो है वो किस तरह की होती है। ट्रेडिशनल की जो थी उसका डिज़ाइन दिया हुआ पहले जो चलती थी, और अब जो न्यू मॉडल इन्होंने दिया है उसके अंदर इन्होंने राउंड एज जो दिया है उसका डिज़ाइन इन्होंने बना के दिया हुआ है। तो यहाँ पे मज़ीद इन्होंने वाज़े करके दिखाया हुआ है जी KR85 इसका मॉडल है। ये फ्रेंड्स पैकिंग की बैक साइड है और इस बैक साइड के ऊपर भी एक कीज का, अगर मेरा कैमरा आपको दिखा पा रहा हो, इसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन दी हुई है। और ये पीछे भी कीबोर्ड बनाया हुआ है। उसके अलावा फ्रेंड्स ये मल्टीमीडिया कीज जो इसके अंदर लगी हुई है उसमें फंक्शन किस तरह यूज होगा उसके बारे में सारा बताया हुआ है। और फ्रेंड्स ये प्रोडक्ट मेड इन चाइना की बनी हुई है। इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और फिर मज़ीद डिटेल से बात करते हैं। जी फ्रेंड्स, मैंने इसको पैकिंग में से निकाल लिए और ये आप देखें, इसकी कीज का डिज़ाइन देखें आप, जिस तरह के ऊपर मेंशन हुआ है पैकिंग के। ये ऊपर इसकी मल्टीमीडिया कीज उन्होंने दी हुई है। और ये फ्रेंड्स नम लॉक की और उसके बाद 0 से 9 तक न्यूमेरिक कीज इसमें दी हुई है, प्लस माइनस और एंटर वगैरह इसकी की दी हुई है। अगर बैक साइड की बात करें फ्रेंड्स, तो इसके बैक साइड के ऊपर इसका मॉडल दिया हुआ है KR85 और उसका सीरियल नंबर दिया हुआ है, और ऊपर A4 टैग का लोगो जो है वो मेंशन है प्लास्टिक बॉडी के अंदर। मज़ीद फ्रेंड यहाँ पे दो ये पीछे लॉक टाइप दिए हुए, तो इस टाइम ये क्लोज है। जी फ्रेंड, यहाँ इसको मैंने ओपन कर लिया, इसी तरह मैं दूसरे को ओपन करूँगा। ये फ्रेंड मैंने दूसरे वाला भी उसको ओपन कर लिया। तो फ्रेंड्स ये लेग्स इसकी जो पीछे दी हुई है उसको ओपन करने से यहाँ पे ये कुछ इस तरह के टेपर शेप में जो है ये कीबोर्ड सेट हो जाता है। इसको आप किसी भी टेबल के ऊपर इजीली जो है वो पीछे से लॉक खोल के तो एडजस्ट कर सकते हैं। मज़ीद फ्रेंड्स इसमें ये USB केबल दी गई है जिसकी लेंथ अप्रॉक्सीमेट तकरीबन 1.5 गज से 2 गज तकरीबन है इसकी। और फ्रेंड्स अगर मैं इसके यूजेज की बात करूं तो इस पे मैंने टाइप करके देखा है तो इसकी टाइपिंग बड़ी स्मूथ है। आप इसके ऊपर इंग्लिश टाइपिंग या उर्दू टाइपिंग बड़ी इजीली कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ उसको लाइक कर दें। अगर फर्स्ट टाइम आप चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद साथ एक बेल आइकन का बटन होगा, उसको प्रेस करके उसमें ऑल नोटिफिकेशन को एक्टिव कर लें ताकि मेरे लेटेस्ट नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप फ्रेंड्स को आपके ईमेल पे टाइमली मिलते रहें। इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।